बोलले बाजूला अभी वो ट्राई कर नहीं वो नहीं वो गोवा का है पेरू हमको लहसुन वाला रेगुलर है इसको जो पेरू है ना इसको रेगुलर करो रेगुलर चाहिए वो चाहिए लहसुन वाला भाजी पण याला दे स्कैनर वही है क्या एक और नहीं इसका पेरू वाला पानी दोन वाला दे देऊ का दुसरा देऊ